अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर ईमान मोगल है। मैं आपसे आज कर्शी जौहर जोशांदा के बारे में बात करना चाहती हूँ। जौहर जोशांदे में इंटायरली नेचुरल हर्ब्स हैं और इसमें काफ़ी ज़्यादा जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो नेचुरल इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। रिसेंटली पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा स्मॉग फैली हुई है और मैं दिन में 3 से 4 दफ़ा जौहर जोशांदा पी रही हूँ। जनरली भी जब मैं बीमार होती हूँ तो पहली चीज़ जो मैं लेती हूँ जौहर जोशांदा ही होती है एंड आई हैव नेवर हैड एनी साइड इफ़ेक्ट्स व्हाटसोएवर। ख्याल रखने की आदत आप भी बना लें।